हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे पंछियों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। ये है मोर। मोर को इंग्लिश में कहते हैं पीकॉक। ये है तोता। तोता को इंग्लिश में कहते हैं पैरोट। ये है उल्लू। उल्लू को इंग्लिश में कहते हैं आउल। ये है बतख। बतख को इंग्लिश में कहते हैं डक। ये है कबूतर। कबूतर को इंग्लिश में कहते हैं पिजन। ये है चील। चील को इंग्लिश में कहते हैं ईगल। ये है कोयल। कोयल को इंग्लिश में कहते हैं कुकू। ये है गोरैया। इंग्लिश में इसको कहते हैं स्पैरो। ये है मुर्गी। मुर्गी को इंग्लिश में कहते हैं हैन। ये है मुर्गा। मुर्गा को इंग्लिश में कहते हैं कॉक। ये है गीद। गीद को इंग्लिश में कहते हैं वल्चर। ये है कौवा। कौवा को इंग्लिश में कहते हैं क्रो। ये है मोरनी। मोरनी को इंग्लिश में कहते हैं पीहन। ये है बाज। बाज को इंग्लिश में कहते हैं फाल्कन। ये है कठफोड़वा। इंग्लिश में इसको कहते हैं वुडपेकर। ये है मैना। मैना को इंग्लिश में कहते हैं मैना। ये है चमगादड़। इंग्लिश में इसको कहते हैं बैट। ये है पेलिकन जल पंछी। इंग्लिश में इसको कहते हैं पेलिकन। राजहंस। इंग्लिश में इसको कहते हैं फ्लेमिंगो। ये है सारस। सारस को इंग्लिश में कहते हैं क्रेन। ये है रामचिरैया। इंग्लिश में इसको कहते हैं किंगफिशर। ये है बुलबुल। इंग्लिश में भी इसको कहते हैं बुलबुल। ये है पेंगुइन। इंग्लिश में भी इसको कहते हैं पेंगुइन। ये है नीलकंठ। इंग्लिश में इसको कहते हैं ब्लू जे। ये है शुतुरमुर्ग। इंग्लिश में इसको कहते हैं ऑस्ट्रिच। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक एंड सब्सक्राइब।